डिग्री का ऐसा है, मैं आपको बताता हूँ, मेरा जो घर है ना वो लकड़ी का घर है। एक लकड़ी का एक हट बना हुआ है मेरा जो घर है। मैं दिल्ली के पास में रहता हूँ, बड़े शांत इलाके में। और लकड़ी के घर में दोपहर में गर्मी बहुत ज्यादा हो जाती है। दिल्ली में अगर 45 डिग्री टेम्परेचर हो तो अंदर 55 का फीलिंग आता है। और मैंने हर एसी लगा के देखा, चलता नहीं था। लेकिन ये ग्री का एसी जिस दिन मैंने लगाया ना, उस दिन से मैं आज पहले 16 डिग्री टेम्परेचर रखता था, 3 फैन रखता था, फिर भी गर्मी रहती थी, ठंडक नहीं होती थी। इसका मैंने 24 डिग्री सिंगल फैन पे चलाता हूं, रजाई लेकर के सोना पड़ता है। क्योंकि जो ग्री है ये दुनिया का सबसे पावरफुल एसी है। आज ग्री मिडिल ईस्ट में इसीलिए बहुत चलता है क्योंकि वहां टेम्परेचर 50 डिग्री के पास चला जाता है। इसको बनाया है, बाकी सारे एसी जो 1.5 टन के होते हैं वो बनाए जाते हैं 35 डिग्री से 42 डिग्री के हिसाब से, और इनका जो 1.5 टन का एसी है ये बनाया गया 55 डिग्री के हिसाब से। इसके कारण जो एक्सपीरियंस मिला, रात को नींद नहीं टूटी। इनका डबल कंप्रेसर का एक सिस्टम होता है। डबल कंप्रेसर मालूम क्या होता है आपको? ये 2 स्टेज कंप्रेसर, ये किसी के पास नहीं है। ये सिस्टम खाली ग्री ने बनाई है, इसकी इन्वेंशन पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है। ये सब जगह क्या है, सिंगल कंप्रेसर। आपको मालूम है, जब अगर आपने 21 डिग्री सेट कर दिया टेम्परेचर, जैसे ही वातावरण 21 डिग्री के आसपास पहुंचा तो वो ठक करके कंप्रेसर बंद हो जाएगा और वो गर्म हो जाएगा। तो उसके बाद जब वो वापस 21 डिग्री से ऊपर जाएगा, 23-24 डिग्री पे जाएगा, ठक करके कंप्रेसर चालू होगा, फिर ठंडा करना शुरू करेगा, फिर ठक बंद हो गया, फिर चालू हो गया, फिर बंद हो गया, फिर चालू। रात भर आपकी नींद टूट जाती है कई बार, है जी, ये गर्म हो गया, फिर ठंडा हो गया, फिर गर्म हो गया। ग्री ने क्या किया, 2 स्टेज कंप्रेसर है उसका। एक स्टेज क्या करेगा, वो 21 डिग्री के टारगेट पर रहेगा, और दूसरा कंप्रेसर क्या करेगा, जैसे ही वो 21 डिग्री पहुंच जाएगा ये उसको ऑप्टिमाइज कर देगा, दूसरे वाला चालू हो जाता है। ये ऑप्टिमाइज टेम्परेचर पे रखता है उसको। आप पहाड़ी पे गाड़ी चलाओ, कभी पहाड़ी पे जब आप ऊपर गाड़ी चलाते हो तो बहुत एनर्जी लगती है, छोटे गियर पे एक्सीलेटर ज्यादा दबता है, तेल बहुत फूकता है। जब नीचे आते हो पहाड़ी से तो फिर ठीक हो जाती है, रिलैक्स। फिर ऊपर जाते हो तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे बहुत जान लगती है। अपने गाड़ी देखिए ना पहाड़ी पे, जब खड़ी पहाड़ी पर चढ़ती है एकदम ऊपर, तो उसमें क्या है, छोटा गियर और एक्सीलेटर ज्यादा, उसमें बहुत तेल फूक जाता है। बिजली में भी ऐसा ही होता है। सिंगल स्टेज कंप्रेसर में सब जगह यही प्रॉब्लम है। तो G10 इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, जो टेक्नोलॉजी ही इनकी स्ट्रैटेजी है, सुनिएगा जरा मेरे ध्यान से, टेक्नोलॉजी एंड R&D इज देयर स्ट्रैटेजी। अभी तक दुनिया में G10 टेक्नोलॉजी अगर किसी के पास है तो वो ग्री की दी हुई है। 2 स्टेज कंप्रेसर किसी के पास है तो वो ग्री का दिया हुआ है। इससे चक्कर क्या है, इससे कभी रात को नींद टूट नहीं सकती, और जो बिजली का बिल आता है वो पंखे से कम आता है इसका। यही सबसे बड़ी खास चीज है कि ठंडक सबसे ज्यादा और जो बिजली का बिल वो सबसे कम। देखिए